अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम भाई देखने और सुनने वाले बखैर औफियत होंगे। आपका भाई मोहम्मद इस्माइल आज पहुंच चुके हैं पुल कंबर की मंडी में। ये मेरी बेस्ट मंडी है मुंद्रू के हिसाब से। इंशाल्लाह इसमें आपको मुकम्मल अपडेट दूंगा। मंडी की अपडेट देने से पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता चलूँ कि भाई आप जब भी आएँ मंडी में कोशिश करें कि यहाँ पे ख़ुद ख़रीदारी करें, और यहाँ पे जब भी आएँ देखें दलालों से बचें, क्योंकि यहाँ पे मंडी में ज़्यादातर दलाल होते हैं। आप आते हैं जैसे ही उतरते हैं वो आपके नज़दीक आ जाते हैं, बस कहते हैं कि हमने आपको ख़रीदारी करवा कर देनी है, आपने क्या लेना है। तो उस हिसाब से आपने बचना है, कोशिश करनी है कि मंडी में आए यहाँ पर ख़ुद ख़रीदारी करें। अगर घर बैठे मंगवाना चाहते हैं ऑनलाइन या कार्गो, तो उसमें थोड़ा सा एहतियात किया करें कि जिस भाई को आप जानते हो पहले से उसी से ये काम कराया करें। अगले दिन भी मुझे एक दोस्त ने फ़ोन किया कि इस्माइल भाई ये देखे मैंने ऑनलाइन मंगवाया, उन्होंने दिखाया क्या और भेजा क्या। 2 मेल दिखाए थे, उसमें एक फ़ीमेल डाल के वो उसने भेज दी थी। उसमें भी आपको तरीक़ाकार है, वो भी आपको समझाऊँगा कि कार्गो आपने किस तरह से करवाना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। आप कोशिश करें कि पहले तो ना ही मंगवाएं, बेहतर है आप यहाँ पे आएँ, मौके पे देखें, तसल्ली करें, ख़ुद जानवर ले जाएं। अगर आप नहीं भी आ सकते ना तो जिसके साथ आपका ताल्लुक़ है आप उसी से ही ख़रीदारी करें। आज गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, इंशाल्लाह शॉर्ट सी वीडियो बनाऊंगा। वीडियो को लाइक और कमेंट्स करें। पहले नंबर पे आपको जो छोटे मुंदरे हैं इंशाल्लाह ये आपको चेक करवाएंगे। माशाल्लाह ये गुलाबी दाना चेक कर लें। क्या मांग रहे हो भाई? फाइनल 26,000 में ये आप चेक कर लें। मज़ीद प्यार मोहब्बत हो जाएगी, चीज़ आप चेक कर लें। माशाल्लाह को कक्के गुलाबी में आ रही है। मोबाइल है आपके पास? मोबाइल नंबर बता दें। 0346 30 10 628। ये कितने का है? 38,000। फाइनल 28,000 में ये फाइनल बनेगा। ये आप चेक कर लें, ये साइज़ में उससे थोड़ा सा बड़ा है। और ये जो है 6-7 दाने हैं, ये मैंने लिए हुए हैं, एक दोस्त को मैंने देने हैं। माशाल्लाह ये आपको फिर बाद में इसका बताऊंगा इंशाल्लाह से। और ये जोड़ा चेक कर लें माशाल्लाह, तो देख लें। क्या मांग रहे हो भाई जोड़ी का? फाइनल 50,000 का। 50,000 25,000 के हिसाब से। ये देखें ये थोड़ी सी नॉर्मल क्वालिटी के हैं और कीमत भी इसी तरह है माशाल्लाह। चीज़ें आप चेक कर लें। मोबाइल है आपके पास? नंबर बता दें अपना। 41 40 71 340 540। ये चेक। क्या मांग रहे हो भाई? ये भैया मादी है, फीमेल है। क्या मांग रहे हो? फाइनल 16,000 की। ये आप चेक करें। ये प्यार मोहब्बत कितने तक होगी? 15,000 की। मोबाइल है आपके पास? मोबाइल नंबर बता दें। 015 67 87 538। ये भाई का नंबर है। ये मंडी थोड़ी सी मुंद्रू के हिसाब से माशाल्लाह अच्छी मंडी है। इसमें हर क्वालिटी में आपको मुंद्रा मिल सकता है। ये चीज़ चेक करें। क्या मांग रहे हो भाई? इसका 45,000 मांग। 45 ज़्यादा है। देना कितने का है? फुल फाइनल एक ही बात। 35,000 का। 35,000 का। ये कितने महीने का होगा? तकरीबन 2.5 से माशाल्लाह 3 महीने का है। मोबाइल है आपके पास? नंबर बता दो। 0341 64 22 611। ये भाई का नंबर है और माशाल्लाह ये अच्छी है। क्या मांग रहे हो भाई? भाई छोटू 55। देना कितने का है? 50 ज़्यादा है। फाइनल प्यार मोहब्बत एक ही बात, जितने का आपने सेल करना है। 50,000 भाई कह रहा है। ये आप चेक कर लें। मेरे ख्याल में तो रेट ज़्यादा बता रहा है, लेकिन आप दोस्तों की क्या राय है वो आप दोस्तों ने कमेंट्स करके मुझे बताना है माशाल्लाह से। ये 3 दाने से। क्या मांग रहे हो भाई तीनों के? 25 फाइनल 22,000 के। ये आप चेक कर लें। मज़ीद प्यार मोहब्बत भी हो जाएगी। ये भी थोड़े से नॉर्मल के आ रहे हैं। मोबाइल है आपके पास? जी। मोबाइल नंबर बता दें। 030 85 62 595। माशाल्लाह ये चीज़ चेक करें। ये अच्छी क्वालिटी का है। क्या मांग रहे हो? फाइनल फीमेल है? वो मेल है। अच्छा ये मेल है। ये आप चेक कर ले। अभी गाहक लगे हुए हैं तो इंशाल्लाह पता नहीं सौदा नहीं हुआ। कितने का है? 32,000 का। फाइनल है? फाइनल भाई 32,000 कह रहा है। ये आप चेक कर सकते हैं। बाकी नंबर वगैरह इंशाल्लाह आपको लेके देंगे। मोबाइल नंबर बता दें अपना। मोबाइल नहीं है। ये भी आपके हैं? वो कितने के हैं? फाइनल जितने के देने हैं? 35,000 में। ये आप चेक कर लें। ये कक्के गुलाबी में आ रहे हैं 35,000 के। ये थोड़ा सा लाखे क्वालिटी का आ रहा है।
अच्छा माशाल्लाह, ये दाना चेक करें। क्या मांग रहे हो इसका? मांग रहे हैं ना 35,000। फाइनल फाइनल 30,000। 30,000 का। कितने महीने का है? ये 2.5 महीने 2-2.5 महीने का है। 2-2.5 महीने का है। 30,000 भाई कह रहा है, तो थोड़ा इसका चेक कर लें। और ये कितने का है? फाइनल फाइनल 28,000 में, ये 30,000 में। मोबाइल है आपके पास? मोबाइल नंबर बता। 0316 71 64 745। 745 ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह ये जोड़ा चेक कर लें। क्या मांग रहे हो भाई जोड़ी का? फाइनल फाइनल 32,000 में। नारन मादियन फीमेल है? अच्छा, दोनों फीमेल है मेरा भाई। 32,000 में। ये देखें ना, फीमेल की कीमत थोड़ी सी कम होती है। और मोबाइल है आपके पास? नंबर बता दें। 0321 63 482। ये भाई का नंबर है, कॉल करें इंशाल्लाह। कॉल पे प्यार मोहब्बत होती है। बाकी मोबाइल क्या मांग रहे हो चाचा? फाइनल है 22,000 में। ये आप चेक कर सकते हैं। मोबाइल नंबर बाबे के पास नहीं है, तो इंशाल्लाह से ये छोटा सा दाना है, ये चेक करें, बिल्कुल 0 साइज़ का। क्या मांग रहे हो? फाइनल फाइनल 14,000 का। कितने दिनों का है ये होगा 20 दिन का होगा। अच्छा, ये आप चेक कर लें, ये बिल्कुल छोटा सा बच्चा है। और इसकी कीमत भी चेक कर लें माशाल्लाह। ये नॉर्मल क्वालिटी के आ रहे हैं। ये जोड़ा चेक कर लें माशाल्लाह। ये जोड़ा देखो। क्या मांग रहे हो मोली? फीमेल है दोनों। फीमेल है। क्या मांग रहे हो? मांग रहे 28,000 का। फाइनल फाइनल 26,000। 26,000 में। 26,000 में ये आप चेक कर लें। क्वालिटी सही है, बाकी फ़ीमेल है। अगर जो बंदा लेना चाहता है ना फीमेल, वो नॉर्मल क्वालिटी की अच्छी पैसों में मिल जाती है माशाल्लाह से। ये क्वालिटी भी अच्छी है, ये आप चेक कर लें। नकोड़े इनके ठीक है। कितने महीने के होंगे ये? 1 माह का तकरीबन लगभग। मोबाइल है आपके पास? मोबाइल नंबर बताएं। 30 10 628। 0346 30 10 628। ये फाइनल फाइनल प्यार मोहब्बत के साथ कितने? 25,000 के भाई। 12 साढ़े 12,000 में ये मिल जाएंगे आपको। कजले क्वालिटी का आ रहा है एक बच्चा। ये चेक क्या मांग रहे हो चाचा? 30,000 फाइनल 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 है 30,000 का बाबा फाइनल कह रहा है। ये आप चेक कर लें, गोश्त के हिसाब से भी अच्छा है। मोबाइल है तो रख लो। अच्छा, मोबाइल नंबर बाबा के पास नहीं है। अच्छा, बकरों वाली साइड पे आ चुका है। इंशाल्लाह आपको बकरे भी चेक करवाएंगे। ये काला बकरा एक आ चुका है। क्या मांग रहे हो छोटू? 1,20,000। फाइनल फाइनल 1,05,000। 1,05,000। दांतों में क्या है? अभी खीरा बच्चा है। 1,05,000 डिमांड कर रहा है, लेकिन प्यार मोहब्बत हो जाएगा। फाइनल कितने का बन सी? फाइनल 95,000। मोबाइल नंबर 10 मोबाइल नंबर का है कोई नहीं। 0334 76 76 776। 776 ये भाई का नंबर है। इस पर आप रब्ता करें, इंशाल्लाह मज़ीद प्यार मोहब्बत हो जाएगी। जोड़े की क्या मांग रहे हो भाई डिमांड? 1,60,000। फाइनल फाइनल 1,40,000 में। 70,000 में। खीरे नहीं या ढूंढे हैं ना? अभी खीरे बच्चे हैं माशाल्लाह। प्रिंट वाले बकरे हैं, आप चेक कर लें। बाकी मज़ीद प्यार मोहब्बत जो होती है वो कॉल पे हो जाएगी। मोबाइल नंबर दसे सो? मोबाइल नंबर नहीं है भाई के पास, तो आप रब्ता कर सकते हैं दूसरे नंबर पे भी जो आपको अभी लेके दे दिया। प्यार मोहब्बत मज़ीद कॉल पे हो जाएगी। क्या मांग रहे हो? फाइनल फाइनल 90,000 में। 1 लाख मांग रहा है, कह रहा है 90,000 में। धंधे क्या है? अभी फ्रेश 2 दांत में। मोबाइल है तो बोलो नंबर दसे सो? 32 472। ये भाई का नंबर है। ये किस आपका है? क्या मांग रहे हैं इसका? 75 में। फाइनल फाइनल 65,000 का। दांतों में खीरा है ना अभी? अभी खीरा बच्चा है। 65,000 में आप चेक कर सकते हैं। बाकी मोबाइल है तो बोलो? मोबाइल भाई के पास नहीं है। और माशाल्लाह ये पट चेक कर ले, पट दिखा लो, ये देख ले माशाल्लाह। क्या मांग रहे हैं इसका? फाइनल फाइनल 40,000 की। ये देख लें, फुल पली हुई बकरी है। कमर पे भी हाथ डाले माशाल्लाह। प्योर गुलाबी खीरी बच्ची। दांतों में क्या है? खीरी बच्ची। ये आप चेक कर ले माशाल्लाह। फ्रेश खीरी बच्ची है, पली हुई। गब्बड़े खाली है? वजन क्रॉस नहीं होती है। अच्छा, कन्फर्म नहीं है? कन्फर्म नहीं है। मोबाइल नंबर बता दे अपना।
0336 35 20 320 फाइनल कितने तक बन सी? 40,000 कमी पेशी नहीं है? 38,000 38,000 में ये फाइनल बन जाएगी। आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। ये बकरा कितने का है? बकरा माल के ना अच्छा, बकरा किसी और का है, अभी मालिक नहीं कह रहा। 75,000 कह रहा है उसका। अभी जाते हैं छोटे जो बकरे हैं इंशाल्लाह, उनकी भी आपको अपडेट देते हैं। यहाँ से छोटे बकरे भी आए हुए हैं इस मंडी में, ये आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से। ये देख ले, 3 बकरों की लाट है। क्या मांग रहे हो तू? भैया 5 बकरे करें टोटल, एक बकरा ये भी है। 5 बकरे हैं टोटल। क्या 5 की क्या डिमांड कर रहे हैं? एक ही बात, जितने के सेल करने हैं? 32,000 के फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। मोबाइल नंबर बता दे अपना। 0315 044 5600 पूरा 5600 पूरा, ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह पट्टों क्या मांग रहे हो? आपके हैं? अच्छा, ये भी मालिक नहीं खड़ा हुआ। ये भी पट्टे हैं माशाल्लाह, गुलाबी में आ रही हैं। और माशाल्लाह ये 2 पट्टे चेक कर लें। क्या मांग रहे हो जोड़ी का? जोड़ी 70,000 फाइनल 60,000 में 30,000 के बिल्कुल कूल। ये कितने के हैं? ये जोड़ी पे 70,000 की है। ये बड़ी है। फाइनल है। फाइनल 70,000 में कह रहा है। वो थोड़ी छोटी है और ये थोड़ी बड़ी है। मोबाइल नंबर बता दे अपना। 0349 47 52 831 831, ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह ये जोड़ा चेक कर लें। जोड़े क्या मांग रहे हो भाई? हाँ, फाइनल 75,000 में ये आप देख ले माशाल्लाह, अच्छी क्वालिटी में आ रहे हैं। मोबाइल नंबर बता दे अपना। 0333 63 364 64 2268, ये भाई का नंबर है। जोड़ा आप चेक कर लें, इस पर कॉल करें इंशाल्लाह, प्यार मोहब्बत कॉल पे हो जाएगी। ये थोड़े से नॉर्मल क्वालिटी में आ रहे हैं माशाल्लाह, ये चेक कर लें। क्या मांग रहे हो भाई तीनों का? तीनों का 45 फाइनल 40,000 के। खीरे हैं अभी सारे? अभी खीरे बच्चे हैं। मोबाइल नंबर बता दे अपना। 0341 64 22 240 फाइनल प्यार मोहब्बत के साथ कितने तक देंगे? एक ही बात। 38,000 के, ये आप चेक कर लें। माशाल्लाह मुंदरी बेड़ों वाली साइड पे पहुंचे हैं। आपको मुंदरी बेड़े भी चेक करवाएंगे। ये बेड चेक कर ले माशाल्लाह, खूबसूरती भी देख लें इसकी। क्या मांग रहे हो भाई? फाइनल 55,000 की ये फाइनल बनेगी माशाल्लाह, ये आप चेक कर सकते हैं। बाकी गब्बन खाली है, कन्फर्म है। कन्फर्म गब्बन तैयार कह रहा है माशाल्लाह। और ये कितने के हैं? अच्छा, ये खाली है। ये कितने के हैं? फाइनल 30,000 में। ये देखे ना, ये 30,000 में बच्चा सही कह रहा है कि ये खाली है और वो गब्बन है माशाल्लाह। ये 30,000 में मजीद प्यार मोहब्बत जो है वो फ़ोन पे हो जाएगा। मोबाइल है तुम्हारे को? मोबाइल नंबर दसे सो 0332 532 1516 532 1516, ये भाई का नंबर है। और माशाल्लाह ये भी एक लाट खड़ी है भाई के पास, ये भी पूछते हैं माशाल्लाह से। क्या मांग रहे हो भाई लाट का? क्या मांग रहे हो लाट का? फाइनल एक की बात, जितने की फुल फाइनल देनी है। 37,000 के हिसाब से ये फाइनल कह रहा है माशाल्लाह। चीज़ें आप चेक कर लें, बाकी मज़ीद भी प्यार मोहब्बत कॉल पे हो जाएगा। गब्बड़न खाली है ना? अच्छा, ये खाली है, वो गब्बन है, बाकी खाली है। ये गब्बन है इनमें से, बाकी खाली है। मोबाइल नंबर बता दे अपना। मोबाइल नंबर अच्छा, ये भी 2 चेक कर लें। ये बच्चों वाली है? कितने बच्चे हैं इनके? ये किसका है? इसका है ये? अच्छा, ये इसका बच्चा एक नारे मादी है। अच्छा, ये फीमेल है इसके नीचे, और ये भी एक फीमेल बच्चा है इसके नीचे। ये कितने की है? फाइनल 85,000 का ये फाइनल है। और ये वाली फाइनल कितने तक होगी? 55 है फाइनल ये 55,000 की फाइनल है। ये इसके साथ एक बच्चा है। मोबाइल नंबर बता दे अपना। 36 93 95 178 व्हाट्सएप बनी हुई है। अच्छा, आप व्हाट्सएप पे देखें, व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल पे भी चेक करें। आज की वीडियो का अख्ताम करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अब तक के लिए दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।